अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपकी खिदमत में शेयर करने जा रहा हूँ पाकिस्तान रेलवेज़ पुलिस कांस्टेबल का एक फ़ास्ट पेपर। यहाँ पर ये कांस्टेबल मेल और फीमेल दोनों के लिए लिया गया है। हमारे पास ये पेपर नंबर 3 है। तमाम सवालात लाजिमी है, सही जवाब को टिक करें और हर सवाल का एक नंबर है। तो चलते हैं पाकिस्तान रेलवेज़ पुलिस कांस्टेबल की इसी ओरिजिनल पेपर की जानिब। पेपर नंबर 2 में हमने सिलेबस बताई थी आपको। पहला पार्ट जनरल नॉलेज का है। तो पहला सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा बराज़म कौन सा है? तो बड़ी कॉन्टिनेंट दुनिया की बड़ा बराज़म जो है वो एशिया है और छोटा बराज़म दुनिया का ऑस्ट्रेलिया है। तो हमारे पास यहाँ पर एशिया बी ऑप्शन दुरुस्त है। सवाल नंबर 2 आया हुआ है, दुनिया की सबसे लंबी दीवार कौन सी है? तो दीवारी चीन दुनिया की सबसे लंबी दीवार है, यहाँ बी ऑप्शन दुरुस्त है। तीसरा सवाल आया हुआ है, दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा है? तो माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ है, ऊंचा पहाड़ है, जो कि नेपाल में वाक़या है। ऑप्शन सी करेक्ट है। और सवाल 4, पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान कौन सी है? तो ये तो आसान सा क्वेश्चन है। कौमी ज़ुबान उर्दू है और सरकारी ज़ुबान पाकिस्तान का अंग्रेज़ी है। फिर सवाल 5 है कि पाकिस्तान की कौमी करेंसी कौन सी है? तो हमारी कौमी करेंसी रुपया है। सवाल 6, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो सबसे बड़ा शहर कराची है। सवाल 7, पाकिस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? तो फैसल मस्जिद पाकिस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद है। फिर इस तरह सवाल 8 कि दुनिया का सबसे बड़ा समंदर कौन सा है? बड़ा समंदर बहरुल काहिल है, बी ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 9 है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया कौन सा है? तो बड़ा दरिया इंडस रिवर है, जिसे दरियाई सन कहा जाता है, बी ऑप्शन ठीक है। और सबसे छोटा दरिया पाकिस्तान का दरियाई रावी है। सवाल 10, पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है? कौमी जानवर पाकिस्तान का मारखोर है। फिर इसके बाद सवाल 11 आया हुआ है, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम की विलादत कब हुई? तो 571 को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुई थी, बी ऑप्शन करेक्ट है। फिर सवाल 12 कि कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? तो सूरतुल बकरा है। सवाल 13, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु किस नंबर के खलीफा थे? तो ये पहले नंबर पर थी, पहला ऑप्शन करेक्ट है। फिर सवाल 14 कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को किस लक़ब से याद किया जाता है? तो फ़ारूक इसका लक़ब था उसका। और सवाल 15, इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना कौन सा है? तो इस्लामी कैलेंडर मुहर्रम से शुरू होती है, सी ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 16, कुरान पाक में कुल कितनी सूरतें हैं? टोटल सूरत 114 है, जिसमें 86 सूरतें मक्की है और 28 सूरतें मदनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल 17, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मज़ार कहाँ है? तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मज़ार इराक़ के शहर नजफ़ में वाक़या है, बी ऑप्शन दुरुस्त है। सवाल 18, कलमा तैयबा में कितने अल्फाज है? तो कलमा तैयबा में 7 अल्फाज है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और अगर हुरूफ की बात की जाए तो 12 हुरूफ ला इलाहा इल्लल्लाह और 12 हुरूफ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो ये टोटल 24 बनती है। सवाल 19 है, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को किस लक़ब से याद किया जाता है? हज़रत उस्मान गनी। तो यहाँ पर ज़ुन्नूरैन का ऑप्शन भी करेक्ट है, इसको ज़ुन्नूरैन के लक़ब से भी याद किया जाता है। फिर इसके बाद सवाल 20 देखिए, रोज़ा किस हिजरी साल में फ़र्ज़ हुआ? रोज़ा 2 हिजरी को फ़र्ज़ हुई, 2 हिजरी याद कर लीजिए। सवाल 21 देखिए, पाकिस्तान का क़याम किस सन में हुआ? 14 अगस्त 1947 को, तो 1947 का ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 22 आया हुआ है, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का यौम पैदाइश कब है? तो क़ायद-ए-आज़म के बारे में 2 सवाल याद कर लीजिए। क़ायद-ए-आज़म पैदा हुई थी 25 दिसंबर 1876 को, बी ऑप्शन करेक्ट है। अगर क़ायद-ए-आज़म की वफ़ात का पूछा जाए तो क़ायद-ए-आज़म 11 सितंबर 1948 को वफ़ात पा गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल 23 आया हुआ है, पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत कौन सा था? तो पहला दारुल हुकूमत पाकिस्तान का कराची था, ए ऑप्शन करेक्ट है। फिर सवाल 24 है, पाकिस्तान का पहला सदर कौन था? पहला सदर सिकंदर मिर्ज़ा था, पहला वज़ीर-ए-आज़म लियाक़त अली ख़ान और पहला गवर्नर जनरल क़ायद-ए-आज़म थी। सवाल 25, पाकिस्तान का पहला वज़ीर-ए-आज़म कौन था? ये सवाल आया हुआ है। तो पहला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का लियाक़त अली ख़ान था। सवाल 26, करारदाद पाकिस्तान किस शहर में मंजूर हुई? करारदाद पाकिस्तान लाहौर में मंजूर हुई। फिर इसके बाद सवाल 27 देखिए, पाकिस्तान की सबसे बड़ी बंदरगाह कौन सी है? कराची पोर्ट है, बी ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 28 है, पाकिस्तान का सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा है? ऊंचा पहाड़ K2 है,
सवाल 29 पाकिस्तान का कौमी शायर कौन है? तो कौमी शायर जिसे शायर मशरक़ भी कहा जाता है अल्लामा मोहम्मद इकबाल है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करंट अफेयर से रिलेटेड है। सवाल 31 है, मौजूदा वज़ीर आज़म पाकिस्तान का नाम डैश है? तो अभी वज़ीर आज़म कौन है? अभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब है, पहला ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह सवाल 32 देखिए, मौजूदा सदर पाकिस्तान का नाम डैश है? तो अभी सदर आरिफ अलवी नहीं है, अभी जो सदर है 2025 में आसिफ जरदारी है, बी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 33, मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का नाम डैश है? तो 2025 में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन सा है? तो ये चूँकि पुराना पेपर है, अभी 2025 में चीफ जस्टिस जो है काजी पायजी से रिटायर हो गए हैं और नया चीफ जस्टिस अभी पाकिस्तान कौन सा है? जस्टिस यहिया आफरीदी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आए हुए सवाल 34 है, पाकिस्तान की कौमी असम्बली की कुल नशिस्तें कितनी है? 336 है, इससे पहले 342 थी। फिर सवाल 35 है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है? तो पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित और संचार ऑप्शन है। वैसे बड़ा सूबा तो सूबा बलूचिस्तान है, लेकिन दूसरी नंबर पर बड़ा सूबा पंजाब है, तो यह ऑप्शन ए करेक्ट है। और सवाल 36 है, सीपेक माहिदा किस मुल्क के साथ हुआ? तो सीपेक माहिदा पाकिस्तान और चाइना के माबेन हुआ है, चाइना का ऑप्शन सी करेक्ट है। सवाल 37, पेटफ का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो पेटफ का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में वाक़या है, ए ऑप्शन दुरुस्त है। फिर सवाल 38 है, पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन कौन सी है? तो PIA कौमी एयरलाइन है। और सवाल 39 है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है? जिन्ना है इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कराची है, सी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 40 है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी कौन सी है? तो बड़ी यूनिवर्सिटी पंजाब यूनिवर्सिटी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, UNO कब कायम हुई? सवाल 41, तो UNO कायम हुई थी 1945 को। सवाल 42, दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क कौन सा है? पहले चाइना था, लेकिन अभी ज़्यादा आबादी वाला मुल्क जो है इंडिया है, हिंदुस्तान। ऑप्शन ए करेक्ट है, भारत का ऑप्शन दुरुस्त ऑप्शन है। और सवाल 43 है, दुनिया का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है? सहारा, सहारा डिज़र्ट दुनिया का सबसे बड़ा सहरा है। फिर सवाल 44 देखिए, इंग्लैंड का कौमी खेल कौन सा है? तो इंग्लैंड का कौमी खेल क्रिकेट है। सवाल 45, नेटो का क़याम कब हुआ? तो नेटो कायम हुई थी 1949 को, 1949 का ऑप्शन करेक्ट है, वाशिंगटन DC में। और सवाल 46 है, दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी यूनिवर्सिटी कहाँ है? तो कैरो में है, काहिरा में दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी यूनिवर्सिटी है और यूनिवर्सिटी का नाम है अल अज़हर यूनिवर्सिटी। फिर सवाल 47 देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है, क्या कहा है? तो दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद मस्जिदुल हरम मक्कतुल मुकर्रमा में है, मस्जिदुल हरम है। और सवाल 48 है, अक़वाम मुत्तहिदा की मौजूदा सेक्रेटरी जनरल का ताल्लुक़ किस मुल्क से है? तो 2025 में UN का सेक्रेटरी एंटोनियो गुतेरेस है, जिसका ताल्लुक़ पुर्तगाल से है। हमारे पास पुर्तगाल का ऑप्शन बी करेक्ट है। फिर इसके बाद सवाल 49 है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 किस मुल्क ने जीता? अर्जेंटाइन ने जीती थी, अर्जेंटाइन का ऑप्शन करेक्ट है। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 ये कतर में खेला गया था। फिर सवाल 50 आए हुए, ओलंपिक खेल हर कितने साल बाद मुनाकिद होते हैं? तो ओलंपिक गेम्स ये मुनाकिद होते हैं हर 4 साल के बाद। हमारे पास फिर नेक्स्ट पार्ट जो है अंग्रेज़ी का है। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कीजिए। आप दोस्तों को वीडियो कैसी लगी, वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइए। इसके अलावा दोस्तों इसी वीडियो के आखिर में टेस्ट प्रिपरेशन पुलिस कांस्टेबल की टेस्ट की तैयारी के हवाले से भी बात होगी, तो वीडियो को आखिर तक देखिए। और अगर अभी तक आप दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब वाले बटन को दबाइए और हमारे चैनल UC लर्निंग ट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए। सवाल नंबर 51 अंग्रेज़ी से रिलेटेड है। आप दोस्तों के पेपर में मैट्रिक लेवल के अंग्रेज़ी के सवाल भी आएंगे। इसके अलावा करंट अफेयर को भी स्टडी कीजिए, मौजूदा जो वफाकी वज़रा है, इसके अलावा सूबाई वज़रा है, इसके बारे में भी आपको स्टडी कर लेना है। तो वीडियो के आखिर में इंशाल्लाह सिलेबस भी बताएंगे। सवाल 51 है, चूज़ द करेक्ट सिनोनिम ऑफ रेपिड। सिनोनिम सेम मीनिंग वाले वर्ड को कहा जाता है जिसके मानी एक जैसे हो। तो रेपिड की मानी जल्दी की है। यहाँ पर क्विक किसका सिनोनिम है? एक जैसा वर्ड है। सवाल 52 आए हुए, चूज़ द सिनोनिम ऑफ ग्लिम्प्स साइट को कहा जाता है, मंजर को कहा जाता है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। और सवाल 55 है, चूज़ द सिनोनिम ऑफ इनार्मस बड़े को कहा जाता है, बहुत बड़े को।
तो ह्यूज इसका सेम वर्ड है, बी ऑप्शन दुरुस्त है। फिर सवाल 54 चूज द सिनोनिम ऑफ एंशिएंट। एंशिएंट पुराने को कहा जाता है, ओल्ड इसका सिनोनिम है। फिर सवाल 55 है सिनोनिम ऑफ करेज। करेज बहादुरी या हौसले को कहा जाता है, ब्रेवरी ऑप्शन 20 का दुरुस्त ऑप्शन है। और सवाल 56 है चूज द सिनोनिम ऑफ हारमोनी। हारमोनी मुताबिकत को कहा जाता है, हम आंगी को कहा जाता है। तो हारमोनी का सेम वर्ड जो है हमारे पास फीस बनेगा। इस तरह सवाल 57 है सिनोनिम ऑफ ग्रीप। ग्रीप गम, मुसीबत या परेशानी को कहा जाता है। सरो, सरो की मानी भी गम या परेशानी की है, तो बी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 58 है चूज सिनोनिम ऑफ वाइटल। वाइटल ज़रूरी को कहा जाता है, इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट इसका सेम वर्ड है। और सवाल 59 है चूज द सिनोनिम ऑफ ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट शिफाफ को कहा जाता है, क्लियर, क्लियर को ट्रांसपेरेंट कहा जाता है, बी ऑप्शन लगेगा। और सवाल 60 है चूज द सिनोनिम ऑफ टेमिड। टेमिड बुज़दिल को कहा जाता है या शर्मीला को, तो टेमिड का उलट वर्ड ऑप्शन ए बनेगा, शाय। शाय की मानी भी शर्मीले की है। और फिर इसके बाद आगे के सवाल एंटोनिम्स के हैं। एंटोनिम्स का मतलब उलट होता है, अपोजिट वर्ड होता है। तो सवाल 61 है चूज द एंटोनिम ऑफ ब्रेव। ब्रेव बहादुर को कहा जाता है। और फेयरफुल ऑप्शन डी देखिए, फेयरफुल डरने वाले को कहा जाता है, तो इसका उलट वर्ड फेयरफुल बनेगा। फिर सवाल 62 है चूज द एंटोनिम ऑफ एराइवल। एराइवल आमद को कहा जाता है, और एराइवल का उलट वर्ड क्या बनेगा, डिपार्चर बनेगा, यानी रुखसत होना। इस तरह सवाल 63 है चूज द एंटोनिम ऑफ विक्ट्री। विक्ट्री जीत को कहा जाता है, और वेन जो है इसका सिनोनिम है। विक्ट्री जीत को कहा जाता है, और डिफीट शिकस्त को कहा जाता है। यहाँ पर एंटोनिम का पूछा जा रहा है, तो विक्ट्री का उलट वर्ड डिफीट बनेगा। फिर सवाल 64 है चूज एंटोनिम ऑफ प्रॉस्पेरिटी। प्रॉस्पेरिटी की मानी खुशहाली की है, इसका उलट वर्ड पॉवर्टी बनेगा, बी ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 65 है चूज द एंटोनिम ऑफ ब्राइट। ब्राइट चमकदार को कहा जाता है, डार्क इसका उलट वर्ड है। सवाल 66 चूज द एंटोनिम ऑफ इनोसेंट। इनोसेंट बेगुनाह या मासूम को कहा जाता है, और इसका उलट वर्ड गिल्टी बनेगा, गिल्टी की मानी कसूरवार के है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल 67 है चूज एंटोनिम ऑफ फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल का उलट वर्ड क्या होगा, तो फ्लेक्सिबल जो कि मोड़ने के काबिल हो, और रिजिड जो कि सख्त हो, तो पहला ऑप्शन लगेगा। सवाल 68 है चूज एंटोनिम ऑफ एक्सपेंड। एक्सपेंड की मानी फैलाव की है, और एक्सपेंड का उलट वर्ड क्या बनेगा, एक्सपेंड। एक्सपेंड का उलट वर्ड कॉन्ट्रैक्ट बनेगा, सी ऑप्शन दुरुस्त है। फिर सवाल नंबर 69 देखिए चूज द एंटोनिम ऑफ पोलाइट। पोलाइट शाइस्ता को कहा जाता है, और इसका उलट वर्ड र्यूड बनेगा, यानी गुस्ताख। और सवाल 17 हुआ है चूज द एंटोनिम ऑफ इंक्लूड। इंक्लूड का उलट वर्ड एक्सक्लूड बनेगा, हमारे पास बी ऑप्शन दुरुस्त है। तो व्यूअर ये रही पाकिस्तान रेलवेज डिपार्टमेंट की पुलिस कांस्टेबल की पेपर के 70 सवालात। इंशाल्लाह बाकी सवालात भी हम बहुत जल्द अपलोड करेंगे। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए। आप दोस्तों का 2025 में अभी जो टेस्ट सिलेबस होगा, उर्दू के सवालात 20 में आएंगे। इसके अलावा अंग्रेज़ी, पाकिस्तान स्टडी, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के सवालात आएंगे। इस्लामियात के सवालात भी होंगे। तो मैट्रिक लेवल तक आप दोस्तों ने स्टडी कर लेनी है। इसके अलावा अगर आप दोस्त यूट्यूब से स्टडी करना चाहते हैं, तो मैं अपने चैनल पर हज़ारों की तादाद में MCQs अपलोड कर चुका हूँ। आप दोस्त यूट्यूब पर इस तरह सर्च कर सकते हैं, पुलिस कांस्टेबल बाय UC लर्निंग ट्यूब, या इस्लामाबाद पुलिस पेपर बाय UC लर्निंग ट्यूब। क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस, रेलवे पुलिस और सन KP के पूरी पाकिस्तान में कांस्टेबल का पेपर सिलेबस जो होता है ये एक जैसा होता है। तो आप दोस्त यूट्यूब पर इस तरह सर्च कर सकते हैं, पुलिस कांस्टेबल पेपर बाय UC लर्निंग ट्यूब। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।